हाय फ्रेंड्स मुझे रेशमा आज हूँ रविवार। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आस बुली जा समुद्र। ये हूँ कन्नौर जिलार हाईकोर्ट पंचायत बंजारा। एटी विभिन्न प्रकार माछ मिले, ओडिशा टू कम रेट रे मिले। आज ये मु आउ थर नहीं आसबि किसी वीडियो। हाँ, लाइक शेयर कमेंट करने भूलिए। नमस्कार। നെഞ്ചിനുള്ളിൽ നീയാണ്, കണ്ണിൻ മുന്നിൽ നീയാണ്, കണ്ണടച്ചാൽ നീയാണ് ഫാത്തിമ, ഫാത്തിമ.